अरे कितना अच्छा टेप है। चलो हम अपने हाथ में हाली हाली टेप चिपका लेते हैं। मेरे हाथ में सारा टेप चिपका लिया। अरे सुनो सुनो सुनो, किस तरह से टेप चिपकाते हैं तुमको पता नहीं। देखो मोबाइल में किस तरह से टेप का यूज किया जाता है। यूज करने का दिमाग नहीं। देखो टेप को पहले काट दिया, इसमें से थोड़ा सा पत्थर निकाल करके उसको टेप बनाया जाएगा। चलो चलो हम भी ट्राई करके देखते हैं। मेरे पास भी बहुत सारा टेप है। हम जिसे प्यार करते हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा भाई लोग। अगर आप लोग अपनी माँ से प्यार करते हैं मेरे वीडियो को लाइक कीजिए। मेरे लिए तो अपने माँ के लिए लाइक कीजिए ना। जल्दी से काट लो, नहीं तो मुझको थोड़ा सा तंग होते जाएंगे। जल्दी से काटो, जल्दी से काटो बेबी। अरे काट रहे हैं, रुक जा, इसमें से पत्थर निकालना है पिछला। बेबी लो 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 लो, टेप निकल गया। तू अपना हाथ पर इसको यूज कर। देखो